हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे ये मेरा टोटो चलने के बाद जो है ज़्यादा जो साउंड करता है ये किस जगह से साउंड आता है और इस साउंड को कैसे चेक करेंगे। तो ये देखिए मेरा मोटर का आवाज़ अभी हम आप लोग को सुनाए। इसके बाद जो है ये मेरा पुराना मंदिर और नया मंदिर है, दोनों मंदिर लगा के चेक करके आप लोग को दिखलाएंगे कि ये साउंड किस जगह से आता है ज़्यादातर और क्या प्रॉब्लम होता है। ये देखिए जो मेरा ये अभी आप लोग को साउंड सुना है, ये जो मेरा पुराना वाला जो ये मंदिर है हाफ मंदिर, इससे ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। तो इसमें यही प्रॉब्लम होता है कि मेरा ये इसका जो है वायरिंग ढक हो जाता है या इसका जो स्पेस रहता है वो ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण ये मेरा जो मंदिर है ज़्यादा आवाज़ आने लगता है। इसके बाद ये न्यू मंदिर आप लोग को चेक करके दिखलाएंगे कि इससे मेरा किस तरह का आवाज़ आ रहा है। तो पहले इसको सेटिंग कर लेते हैं, इसके बाद आप लोग को ये चालू करके सेट दिखाएंगे। ये देखिए अभी बिल्कुल साउंड नहीं है। तो ये ज़्यादातर आवाज़ मेरा फुल मंदिर और हाफ मंदिर से ही आता है। मोटर में तभी आता है जब सापट कट जाए या मेरा मैग्नेट फट जाता है या गियर ऑयल चले जाता है। तो धन्यवाद।